हाय गाइस, तो आज हम लोग ये Aprilia SR 150 का जो है ऑयल चेंज करने वाले। तो गाइस यहाँ पे अगर आप देखोगे नीचे तो यहाँ पे इसका ड्रेन बोल्ट दिया हुआ है जो कि 24 mm का है। तो 24 mm का हम लोग ने रैचेट और सॉकेट ले लिया है। तो ये बोल्ट को मैं जो है लूज कर देता हूँ। तो गाइस जैसे ही आप ये बोल्ट खोलोगे तो सारा ऑयल जो है आपका ड्रेन होने लगेगा। तो इसका स्ट्रेनर भी निकलेगा, इसको क्लीन कर देना है और फिर से आपको इसके अंदर फिट कर देना है। इसके बाद हम लोग इसका जो ऑयल सील है ये चेंज कर देंगे। तो हर ऑयल चेंज के टाइम पे आपको ये ऑयल सील चेंज कर देना है। फिर गाइस हम लोग इसके बाद ये वाला ऑयल यूज करने वाले विच इज मोटूल 10W30 स्कूटर ऑयल है ये। और इसको जो है कम्प्लीटली पोर कर देंगे इसके अंदर। ये 800 ml जो है इसका ऑयल कैपेसिटी है और मोस्टली सारे स्कूटर्स का 800 ml to 1000 ml ही होता है। गाइस गियर डालने के बाद 5 मिनट्स के लिए आपको सिर्फ आइडल रखना है। इसके बाद जो है आप चला सकते हो अपनी स्कूटर को।